घर में तुलसी हो तो गांठ बांध लें। यह 5 बातें अगर आपके घर में तुलसी का पौधा है तो इन 5 बातों को सदैव स्मरण रखें। जो व्यक्ति इन बातों को ध्यान में रखता है उसके घर में सुख समृद्धि हमेशा हमेशा बनी रहती है। आइए जानते हैं कौन कौन सी 5 बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। इससे पहले माता तुलसी, जो कोई भी आपके चरणों में लाइक एवं सब्सक्राइब समर्पित करे उसके घर कभी सुख समृद्धि और वैभव की कमी नहीं होने देना। पहली बात, तुलसी के पौधे को कभी भी शुक्रवार और रविवार को न छुएं। दूसरी बात, तुलसी को प्रतिदिन प्रातःकाल जल अर्पित करें। तीसरी बात, तुलसी के पास जूते चप्पल या गंदगी न रखें। चौथी बात, तुलसी के सूखे पत्ते खाने या भगवान को अर्पित करने योग्य नहीं होते। पांचवी बात, तुलसी माता को कभी भी तेज आवाज या क्रोध के साथ न छुएं, उन्हें प्रेम